अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम इस इस्लामिक वीडियो में जानेंगे कि उंगलियों के भी नाम होते हैं। कई लोगों को ये पता है कि उंगलियों के नाम होते हैं और कुछ लोगों को ये पता है कि उंगलियों के नाम नहीं होते। और जिन लोगों को पता है ये अच्छी बात है, और जिनको नहीं पता है मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगी। अमीन, अमानत, जन्नत, शहादत, फर्ज। अगर आपको ये वीडियो मेरे अच्छे लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नए वीडियो में।